अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू एमएस लिंक्स। अभी जो अनबॉक्सिंग करने लगे हैं डार्क फ्लैश की DS900 एयर। बहुत प्यारा केस है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये इसकी स्पेसिफ़िकेशन है जो इन्होंने बाहर बताई हुई है, और ये इसकी स्पेसिफ़िकेशन इस साइड पे भी इन्होंने दी हुई है। ठीक है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। बहुत प्यारा केस है। माशाल्लाह, इंतहाई खूबसूरत केस है।